Roll sound. Start rolling. Action. Well, hello, ladies and gentlemen, boys and girls. A very good morning. We were thinking of starting the first camera roll at 6:30 in the morning, but as you can see, aaju baaju, korai korai. सर जमीन से लेके फलक तक और मुंह से लेके हलक तक सिर्फ कोहरा ही कोहरा है। बहुत ठंड लग रही है। बहुत ज़्यादा। और कोहरा भी आज बहुत ज्यादा भयंकर कोहरा है। ज़्यादा एक्सपेक्टेशन, जैसे गाड़ियाँ ज्यादा है वैसे एक्सपेक्टेशन भी बहुत ज्यादा है। फील तो बहुत है लेकिन फॉग है, लेकिन फॉग है। लगता है बर्फ गिरने वाली है। कैमरामैन फोकस करो। रुक जाओ फोकस हो गया। हाँ For a lot and lot of people, a car or bike is not just a vehicle, it's an emotional vent. गाड़ियाँ रास्तों को मंजिल से मिलवाती हैं। Last year was a year about wheels. We saw some crazy launches, amazing facelifts, and many new automobile players dropping the bomb into the Indian market. Plus a lot of innovation. India is now moving towards more sustainable mode of transport. 2023 has been a witness to some new EV brands, more sustainable models, and higher focus on greener wheels, which makes it Greener India. 365 days of 2023. These are not just any other days, but 365 days of pure madness, pure craziness, and the sheer love for the wheels. Now it is the love for you and the love for the wheels that has brought us here in this very fine podium. Ladies and gentlemen, boys and girls, I am Harshvardhan Rawat. I am Varun Sopti. I'm Bacha Ray. And I'm Abir Lahiri. And welcome to this mega celebration of wheels. Welcome to ABB Live Auto Awards 2024! Every award show, authenticity and value comes from the jury. Let me take this moment to introduce you all to our esteemed jury members. Our jury members have done immersive testing of every vehicle launched during the year. Now, these vehicles have been tested across various parameters like looks, features, performance, value, and safety. Hi, I'm Somnath and me with Achintya and Jatin recently tested all the cars and rode all the bikes and now it's time to judge each car and bike against a set of parameters and it's time to see who wins. Last year, हमने देखे कई सारे बड़े car और bike launches और हमें काफ़ी ज़्यादा tough हो गया अपना एक winner decide करने में. फिर भी हमने कुछ parameters set किए जैसे design value for money proposition, features, performance. That it indeed was a tough competition. And stay tuned to find out who takes the ultimate glory. Now, before we begin the award ceremony, here's a message from the CEO of ABP Network, Mr. Avinash Pandey. The automotive industry is in a constant state of flux with new innovations, players and technologies reshaping the landscape regularly. It is essential to acknowledge and celebrate the efforts of various auto brands in this dynamic environment, and that's precisely what the AP Live Auto Awards aim to do. The overwhelming support we received for the inaugural AP Live Auto Awards and made it a resounding success. Now it is because of your enthusiasm that we are thrilled to kick off the second edition. Yeah.
AUP Network is proud to be a platform that collaborates with visionary automobile brands dedicated to shaping the vehicle of the future. We invite you to join us on this exciting journey and continue sharing us with your love and support. As we embark on the second season of the AUP Live Auto Awards, let's come together to applaud the outstanding vehicles and groundbreaking technologies that redefine the automotive panorama. Stay tuned and let's make this edition even more memorable. Thank you for being part of our incredible journey. Thank you, Mr. Pandey, for those kind words of motivation. Now, there is someone who has utmost love and respect for the automobile sector. He is a man who has played a pivotal role in developing the automobile industry. He is the Honorable Minister for Road Transport and Highways, Mr. Nitin Gadkari. Let's hear what he has to say. ABP ke aur se विशेष रूप से प्रदूषण कम करने वाले गाड़ियों के लिए जो अवार्ड दे रहे हैं उसके लिए मैं आप सबका बहुत बहुत अभिनंदन करूंगा। अगर इसी प्रकार से हमारी टेक्नोलॉजी में चेंज होगा और बायोफ्यूल और अल्टरनेटिव फ्यूल का उपयोग होगा तो हमारा देश प्रदूषण से मुक्त होगा और इसीलिए लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए एबीपी ने इस कार्यक्रम का जो आयोजन किया है और जो प्रदूषण कम करने वाली गाड़ियों के लिए जो अवार्ड दिया है इसके लिए मैं उनका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ। And now, it's time to kickstart the event. And the very first award is for a car which is loaded with features, power, style and swag. So ladies and gentlemen, boys and girls, put your hands together for ABP Live Auto Awards Sedan of the Year, Hyundai Verna! ये है इंडिया में बिकने वाली वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर सेडान्स। लास्ट ईयर हुंडई ने न्यू जनरेशन वर्ना को मार्केट में लॉन्च करा और इस गाड़ी में करें मेजर अपडेट्स, जैसे कि यहाँ पे आपको एक कनेक्टेड एलईडी डीआरएल मिलता है जो कि इसके डिजाइन को एक बहुत अलग फेस देता है। नीचे आपको यहाँ पे प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलते हैं, काफी स्पोर्टी लुकिंग बम्पर मिलता है, साइड में यहाँ पे आपको ब्लैक्ड आउट रिम्स मिलते हैं और रियर में आपको एक नया टेल डिजाइन मिलता है जो कि पुराने के मुकाबले मुझे ज्यादा मॉडर्न लगा। यहाँ पे हुंडई ऑफर करता है वाइड रेंज ऑफ इंजन ऑप्शंस, साथ ही साथ आपको यहाँ पे कई सारे गियरबॉक्स ऑप्शंस भी मिलते हैं। इंटीरियर्स की बात करें तो हुंडई ने अपनी नई वर्ना को पहले से बहुत ज्यादा प्रीमियम कर दिया है। इधर आपको 8 स्पीकर बोस का साउंड सिस्टम मिलता है, एक ह्यूज टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट यूनिट मिलता है, साथ ही साथ इधर आपको एक फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी मिलता है। इस गाड़ी के अंदर आपको एम्बिएंट लाइटिंग्स भी देखने को मिल जाती हैं और इधर आपको वेंटिलेटेड और हीट ऑप्शंस मिलते हैं फॉर द ड्राइवर एंड पैसेंजर। ओवरऑल हुंडई ने अपनी नई वर्ना को और ज्यादा प्रीमियम, मॉडर्न और प्लश बना दिया है और इन्हीं सब रीजंस की वजह से न्यू जनरेशन हुंडई वर्ना बनती है हमारी सेडान ऑफ द ईयर। शगुन का खाता खोलने के लिए मेनी कंग्रेचुलेशंस टू द हुंडई टीम। एंड नाउ ऑन टू द नेक्स्ट अवार्ड। उबड़ खाबड़ रास्तों पर बेखौफ चलती एक कार जो भरी है फीचर्स से, जिसमें है बहुत सारा पार, जो बनी है एक्सप्लोरर्स के लिए। अब आपका और वक्त जाया ना करते हुए लेट मी इंट्रोड्यूस और रादर प्रेजेंट द ऑफरोडर ऑफ द ईयर। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, ABP Live Auto Awards Off-Roader of the Year is Maruti Suzuki Jimny. One of the most awaited launches of last year, Maruti Jimny. Revealed at 2023 Auto Expo, Maruti Suzuki ne showcased kari 5-door iteration of its all-new off-roader, followed by its launch in June 2023. Is car ki popularity badi among the enthusiasts
around India because of its off-roading capabilities. ये गाड़ी पार लेती एक 1.5 लीटर के पेट्रोल इंजन से कनेक्टेड टू ए लो ट्रांसफर केस फॉर बेटर ऑफ-रोड एक्सपीरियंस। इन टर्म्स ऑफ लुक्स इस गाड़ी का डिजाइन इंस्पायर्ड है फ्रॉम द लेजेंडरी मारुति जिप्सी। इंटीरियर्स में आपको मिलते हैं जिप्सी से इंस्पायर्ड सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि आपको एक बहुत रेट्रो फील देता है। Along with that, it comes with a touchscreen infotainment unit with wireless Apple CarPlay and Android Auto. Congratulations to team Maruti Suzuki and Maruti Jimny for being our off-roader of the year. And now, our next award जो बनी है बड़ी फैमिलीज के लिए जिनका दिल और भी बड़ा है, बोले तो MPV यानी कि मल्टीपर्पज व्हीकल, गाड़ी एक उपयोग अनेक। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, द MPV ऑफ द ईयर इज टोयोटा इनोवा हाई क्रॉस। Toyota Innova, a name badge which has been ruling Indian highways from so many years. Aur last year, company ne isi legendary name badge ke saath launch kari apni nayi Innova Hycross, jo ki regular Innova ka thoda different looking version tha, but isme aapko aur zyada premium cheeze dekhne ko mili. First of all, in terms of looks, अपने काउंटरपार्ट से एकदम डिफरेंट दिखती है। इसमें आपको एक मैसिव ग्रिल मिल जाती है, प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प्स मिलते हैं, साइड्स में आपको यहाँ पे मल्टी स्पोक एलॉय व्हील्स मिलते हैं और रियर में आपको यहाँ पे बड़ी दिखने वाली टेल लाइट्स मिलती हैं। इंटीरियर्स की बात करें तो इसका इंटीरियर काफी ज्यादा प्रीमियम फील होता है क्योंकि यहाँ पे आपको एक लेदर इंटीरियर मिलता है और साथ ही साथ इधर आपको एक टच स्क्रीन देखने को मिलती है और फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। इस गाड़ी के साथ आपको दो डिफरेंट इंजन ऑप्शंस मिलते हैं, एक मिलता है आपको यहाँ पे पेट्रोल इंजन ऑप्शन और दूसरा आपको यहाँ पे मिलता है स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड ऑप्शन। और इन्हीं इंजन ऑप्शंस की वजह से ये गाड़ी और ज्यादा फ्यूल एफिशिएंट भी हो गई है। एंड रीजंस जैसे कि इस गाड़ी के न्यू लुक्स, फीचर्स ऑन ऑफर और साथ ही साथ फ्यूल एफिशिएंट पावरट्रेन बनाते हैं टोयोटा इनोवा हाईक्रॉस को हमारी MPV ऑफ द ईयर। Congratulations, Team Toyota. Now, moving on to our next set of awards. सब तू ही बोल लेगा क्या? मैं क्या करने आया हूँ? अरे दादा, मैं तो बस माहौल बना रहा था। आप आगे का अवार्ड शो संभालो ना। Thanks, bro. I'll see you. इससे पहले कि हम आगे के अवार्ड्स की ओर जाएं, can I put a small request? Please subscribe to our automobile channel, Auto Live. We post the best of automobile content and try to give you the best of information from the world of automobiles. Chaliye, now let's move on to our next set of awards. Our next award is for a car which feels like an SUV yet compact, which means under 4 meter. Any guesses? Don't worry, main batata hu. Itna load mat lo. Our next award is for the subcompact SUV of the year, a car which is small yet gives you the full feel of a big car. Ladies and gentlemen, boys and girls, and the award for the subcompact SUV of the year goes to Hyundai Exter. Our subcompact SUV of the year is none other than Hyundai Exter. Company के portfolio में ये देखा जाए तो सबसे छोटी गाड़ी है, but इसने जो market में बवाल मचा रखा है वो बहुत बड़ा है। आजकल लोगों की पहली पसंद बन गई है Hyundai Exter। बात करें डिजाइन की तो काफी मॉडर्न डिजाइन है इसका। एच शेप यहाँ पे आपको DRLs मिलते हैं, बम्पर में आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं, साइड में आपको डुअल टोन अलॉय व्हील्स मिलते हैं और रियर में आपको LED टेल लाइट्स मिलती हैं। कैबिन की बात करें तो पर्सनली मुझे इस गाड़ी का कैबिन काफी नीट एंड क्लीन लगा। यहाँ पे आपको एक टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट यूनिट मिल जाता है विद एप्पल कार्प्ले एंड एंड्रॉयड ऑटो, साथ ही साथ इसमें आपको डुअल डैश कैम भी मिल
जाता है विच इज फर्स्ट इन सेगमेंट। साथ ही साथ इधर आपको स्मार्ट कमांड्स मिलती हैं इसके सनरूफ को ऑपरेट करने के लिए। इसके अंदर आपको एक 1.2 लीटर का इंजन मिलता है जो कि पेट्रोल और सीएनजी डेरिवेटिव्स दोनों के साथ ऑफर करा जाता है, और इसी रीजन से इसके इंजन की माइलेज भी बहुत अच्छी है। कॉम्पैक्ट डायमेंशन, सोफिस्टिकेटेड डिजाइन एंड गुड अमाउंट ऑफ फीचर्स मेक्स द Hyundai Exter अ सब कॉम्पैक्ट SUV ऑफ द ईयर। Congrats to the Hyundai team for this amazing win. But now, Devi or Sajano, apni kursi ki peti band lijiye. I mean, fasten your seatbelts because Auto Awards ki gaadi will take a premium turn. Presenting to you our next category for the premium SUV of the year, and the award for the premium SUV of the year goes to BMW X1. लास्ट ईयर BMW ने लॉन्च करी अपनी न्यू X1 एट अ प्राइस टैग ऑफ ₹49.50 लाख। एंड कंपेयर टू द प्रीवियस जनरेशन मॉडल, न्यू जन BMW X1 में कई सारे चेंजेस देखने को मिले। पहले इन टर्म्स ऑफ डिजाइन, इसमें आपको मिलती है एक मैसिव किडनी शेप ग्रिल एंड LED हेडलैम्प। अदर देन दैट, इट फीचर्स 18 इंच अलॉय व्हील्स, फ्लैट रूफ रेल्स, 3D LED टेल लाइट्स एंड स्क्वायर व्हील आर्च काउंटर्स। व्हाट मेक्स दिस कार प्रीमियम इज इट्स इंटीरियर लेआउट एंड फीचर्स ऑन ऑफर। इस कार में मिलती है आपको BMW कर्व डिस्प्ले, एम्बिएंट लाइटिंग, 2-जोन ऑटोमेटिक AC, पैनोरामिक सनरूफ, वायरलेस चार्जिंग एंड अ 12 स्पीकर ऑडियो सिस्टम। और इन्हीं सब चीजों को कंसिडरेशन में रखते हुए मुझे ये लगता है कि BMW की X1 बिल्कुल डिजर्व करती है हमारी प्रीमियम SUV ऑफ द ईयर। Now let's shift some gears and move on to our luxury set of awards. Our next award is for the luxury SUV of the year, and undoubtedly Land Rover Range Rover Velar is the winner in this category. This machine is filled with luxury from top to tail. It is like a 5-star suite inside a car. Ladies and gentlemen, boys and girls, please put your hands together for the luxury SUV of the year, Land Rover Range Rover Velar. Land Rover Velar, what a beautiful looking car. पिछले साल इस गाड़ी का Land Rover ने लॉन्च किया facelifted version, जिसमें कई सारे changes देखने को मिले, जैसे कि इसमें अब आपको नए पिक्सल LED हेडलैम्प मिलते हैं, साथ ही साथ इधर आपको रिवाइज्ड LED DRLs मिलते हैं। रियर की बात करें तो वहां पे आपको देखने में नई टेल लाइट्स मिल जाती हैं, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको न्यू बम्पर्स भी मिलते हैं। On the inside, you get a new dashboard layout. यहाँ पे आपको एक 11.4 इंच की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट यूनिट भी मिलती है विद वायरलेस एपल कारप्ले एंड एंड्रॉइड ऑटो। मोर ओवर, इस गाड़ी का जो सेंटर कंसोल है वो भी पहले से और ज्यादा नीट एंड क्लीन हो चुका है। ये गाड़ी हमेशा से प्रेफरेंस उन बायर्स की रही है जो मार्केट में ढूंढते हैं एक शॉफर ड्रिवन SUV. Land Rover Velar has always been an amazing car since its launch, but इस नए मॉडल को लॉन्च करने के साथ कंपनी ने इस गाड़ी में और ज्यादा क्लास और प्रीमियमनेस ऐड कर दी है, और ये अवार्ड वेल डिजर्व्ड है। And now for everybody who's watching this award show, just be prepared for the next award.
because this is for the epitome of luxury, which is also decked up with a powerful engine for the off-road terrain. You guessed it right. This is for the luxury off-roader of the year. A car which is filled with luxury in and out, yet comes with a powerful engine to drive on off-road terrains. Ladies and gentlemen, the winner for the luxury off-roader of the year is Lexus LX. LX है Lexus की legendary off-roader, मगर off-roading के साथ साथ it also combines comfort and luxury. ये दो चीजें साथ साथ होना काफी मुश्किल है, but the Lexus LX manages that very well. यहाँ पे you get a massive 3.3 liter diesel engine, उसके वजह से आपको काफी torque मिलता है, and that means you can just take it anywhere and go through anything, but in absolute comfort. तो लग्जरी और कंफर्ट दोनों को मिला के वेल ऐसी गाड़ी के अलावा कोई और नहीं कर सकता, और ये दिखाता है कि लग्जरी कैन ऑल्सो टेक यू फार प्लेसेस. दोस्त अबिल हरी ने आपको बताया कि कौन सी कैटेगरी में कौन सी गाड़ियों ने क्या क्या अवार्ड जीते. नाउ आई विल बी टेकिंग ओवर, और अब अपना दिल थाम लीजिए क्योंकि मैं बात करने वाला हूं अबाउट द फ्लैगशिप ऑफ लग्जरी, अ मशीन दैट फील्स लाइक हेवन ऑन व्हील्स. सोफिस्टिकेशन, क्लास एंड एलिगेंस है इसके दूसरे नाम. प्रेजेंटिंग टू यू द एबीपी लाइव वॉटर अवार्ड्स फॉर द लग्जरी कार ऑफ द ईयर, एंड द अवार्ड गोज टू BMW 7 सीरीज. नए 7 सीरीज के साथ BMW ने चेंज कर दिया लग्जरी का डेफिनेशन, क्योंकि इसमें आपको सस्टेनेबल मटेरियल्स मिलता है, अ न्यू वे ऑफ लुकिंग एट लग्जरी, एंड इट इज आल्सो अ वेरी डिफरेंट टेक ऑन व्हाट अ लग्जरी कार शुड बी. 7 सीरीज में टेक आपको ज्यादा मिलता है क्योंकि वेल बेटर यू बिलीव इट, यहाँ पे 31 इंच का स्क्रीन आपको बैक सीट में मिलता है, एंड ईच डोर्स गेट देयर ओन इंडिविजुअल टच स्क्रीन, और उसके साथ साथ यू कैन ऑटोमेटिकली ओपन एंड क्लोज द डोर्स. प्लस इट लुक्स very cool, very futuristic, and it is very comfortable and relaxing to drive. Luxury car honi chahiye, soothing, and to be something which you look forward to after a long day. Or, well, if you are one of the titans of the industry, 7 Series makes for a perfect ride, kyunki it is, after all, our luxury car of the year. And now, ladies and gentlemen, we will be moving on to our new segment, which is the EV segment. Presenting to you the Luxury EV of the Year. And the ABP Live Auto Awards for the Luxury EV of the Year goes to Mercedes-Benz EQE. हमारे लग्जरी ईवी ऑफ द ईयर इज द मच डिजर्विंग मर्सिडीज बेंज EQE, क्योंकि लाइक एनी इलेक्ट्रिक कार यहाँ पे प्लेटफॉर्म अलग है, बट मोर इम्पोर्टेंटली द EQE डज द लग्जरी क्वोशेंट वेरी वेल. यहाँ पे यू गेट अ मैसिव 56 इंच हाइपर स्क्रीन अलोंग विद दैट वेरी स्मूथ एंड वेरी कंफर्टेबल एंड काम इंटीरियर्स. प्लस इसका बैटरी पैक भी काफी बड़ा है, बिकॉज ऑफ विच यू गेट अ वेरी एम्पल अमाउंट ऑफ रेंज. चलाने में काफी कंफर्टेबल है लाइक एनी मर्सिडीज बेंज, बट ड्यू टू बीइंग इलेक्ट्रिक इट इज कंप्लीटली साइलेंट एंड मेक्स फॉर अ वेरी रिलैक्सिंग ड्राइव. तो ओवरऑल इट इज अ वेरी डिजर्विंग विनर ऑफ द लग्जरी ईवी ऑफ द ईयर अवार्ड. On
that note, let's move forward to our another EV category, which is the EV car of the year. A car jisne is saal auto industry ko banaya more green, more sustainable and more futuristic. And the award for the EV car of the year goes to Hyundai IONIQ 5. IONIQ 5 अलग है क्योंकि इट्स बेस्ड ऑन अ बेस्पोक इलेक्ट्रिक प्लेटफॉर्म, तो इसका फायदा है इसका डिजाइन अलग है, फ्लेक्सिबिलिटी ज्यादा है और जब आप चलाते हैं आपको लगता है कि मैं कोई डिफरेंट गाड़ी चला रहा हूँ. इट इज वेरी फ्यूचरिस्टिक, वेरी इंटरेस्टिंग एंड कम्स विद अ लॉट ऑफ वेरी कूल डिटेलिंग. हाउएवर एक और बड़ा फैक्टर है इसका रेंज, 631 किलोमीटर का दावा है जिस वजह से यू गेट लॉट मोर रेंज दैन इवन मोर लग्जरी ईवीज. प्लस इट इज वेरी स्मूथ, वेरी कंफर्टेबल ड्राइव एंड also makes for a very very futuristic and a very comfortable luxury car but at a very good price. So yes, EV of the year has to be something different, has to be innovative and has to be interesting, and the IONIQ 5 it is. अब अगली कैटेगरी जिसमें हम जा रहे हैं, हर इंसान एस्पायर करता है कि ये उनकी पहली गाड़ी हो, अ गाड़ी दैट इज कॉम्पैक्ट, स्लीक एंड क्यूट एट द सेम टाइम. प्रेजेंटिंग टू यू द एबीपी लाइव ऑटो अवार्ड्स वैल्यू फॉर द मनी कार ऑफ द ईयर इन द ईवी सेगमेंट, एंड द विनर इज एमजी कॉमेट. MG Comet, what a unique looking car. इस गाड़ी के इंडिया में लॉन्च होते ही समझो ईवी मार्केट में बवाल सा ही मच गया और उसके पीछे ना कई सारे रीजंस थे. पहली चीज है इस गाड़ी का डिजाइन जो कि ऑलरेडी बहुत ज्यादा स्टैंड आउट करता है कंपेयर टू अदर ईवी ऑप्शंस इन द मार्केट, और सेकेंडली इस गाड़ी के डायमेंशंस जो इसे एक परफेक्ट सिटी हैचबैक बनाते हैं. साथ ही साथ इसके अंदर आपको कई सारे फीचर्स मिलते हैं जैसे कि इधर आपको एक बड़ी टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट यूनिट मिलती है विद वायरलेस एप्पल कारप्ले एंड एंड्रॉयड ऑटो, इधर आपको ड्राइव मोड्स देखने को मिल जाते हैं, साथ ही साथ इधर आपको एक फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है और इधर आपको इतनी स्पेस मिलती है कि इसके अंदर 4 पैसेंजर्स आराम से ट्रैवल कर सकते हैं. ये गाड़ी एक फुल चार्ज में ऑफर करती है 200 किलोमीटर्स का रेंज विच इज वेरी कॉस्ट इफेक्टिव एंड इज रियली गुड फॉर द पीपल हु आर लुकिंग फॉर अ हैचबैक फॉर डेली यूज. एंड कंसिडरिंग ऑल दीज रीजंस, एमजी कॉमेट इज अ वैल्यू फॉर मनी कार ऑफ द ईयर इन द ईवी सेगमेंट. Firstly, car is all about power and performance. Presenting to you the ABP Live Auto Awards for the Performance SUV of the Year. A car that is lightning fast and gives you the thrills when it skydives across the tracks. And the award goes to Lamborghini Urus Performante. हमने कभी सोचा नहीं था Lamborghini will ever make an SUV, मगर उन्होंने बनाई है with the Urus Performante. मगर जब आप चलाते हैं आप भूल जाते हैं ये SUV है सुपरकार, क्योंकि Urus Performante में Lamborghini की जो ब्रांड DNA है उसका झलक आपको मिलता है. Performante का मतलब है और भी ज्यादा परफॉर्मेंस, लाइट वेट मटीरियल्स एंड एन इवन मोर सेंस ऑफ हार्ड कोर सुपरकार परफॉर्मेंस वर्दीनेस, क्योंकि Urus Performante के साथ Lamborghini ने एक वॉल्यूम को और भी बढ़ा दिया इन टर्म्स ऑफ प्योर रॉ इमोशन.
अगर मैं बात करूँ परफॉर्मेंस की, यहाँ पे इंजन में ज़्यादा पावर है, बट मेन इम्पॉर्टेंट वो नहीं है. मेन इम्पॉर्टेंट है कि स्टीयरिंग इज इवन मोर शार्पर, सस्पेंशन इज हार्डर, ज़्यादा ट्रैक ओरिएंटेड, ज़्यादा हार्ड कोर है, तो और भी ज़्यादा सुपर कार लाइक है. और जब आप इसे चलाते हैं आप भूल जाते हैं कोई और भी परफॉर्मेंस एसयूवी है, क्योंकि दूसरे परफॉर्मेंस एसयूवीज में आपको स्पीड मिलता है, मगर उरुज परफॉर्मांटे में आपको प्रॉपर सुपर कार जैसा ड्राइविंग एक्सपीरियंस मिलता है, इंक्लूडिंग द इंजन साउंड, द स्टीयरिंग एंड द फैंटास्टिक हैंडलिंग. तो यस, द उरुज परफॉर्मांटे इज अ डिजर्विंग विनर फॉर अ परफॉर्मेंस एसयूवी ऑफ द ईयर, क्योंकि अल्टीमेटली लैम्बोर्गिनी इज अ लैम्बोर्गिनी. Harsh, come in, Harsh. And now, moving on to our... Harsh, come in, Harsh. And now, moving on to our next... Harsh, come in, Harsh. अरे भाई क्या कर रहा है, 10 मिनट बात करता हूँ ना, वोट शो कर रहा हूँ मैं. यार इतना सज धज के आया हूँ, बाल सेट कर आया अलग, दो चार कैटेगरीज बोलने दे यार, सारी खुद बोलेगा. चल यार तू ही कर ले. Thanks, my man. कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि अगर सुपरमैन सुपरवुमेन को लॉन्ग ड्राइव पे लेके जाता तो कौन सी कार में लेके जाता. अगेन सवाल मेरा है तो जवाब भी तो मैं ही दूंगा ना. एंड हियर वी प्रेजेंट आवर नेक्स्ट कैटेगरी व्हिच इज सुपर कार ऑफ द ईयर एंड द अवार्ड फॉर एबीपी लाइव ऑटो अवार्ड सुपर कार ऑफ द ईयर गोज टू एस्टन मार्टिन DB12. Our supercar of the year is the gorgeous Aston Martin DB12. Aston Martin DB12 में आपको twin turbo V8 मिलता है, जिसमें you get 680 bhp, जबरदस्त performance also, 0-100 सिर्फ 3.6 second, और top speed well 300 किलोमीटर से भी ज्यादा. It is so much fun to drive. इसका जो grip है it is fantastic. मगर सबसे मेरा फेवरेट बात है इसका स्टीयरिंग व्हील, इट इज सो मच डायरेक्ट. परफॉर्मेंस कार्स और सुपर कार का जो स्टीयरिंग व्हील होता है दैट टेल्स यू हाउ द कार इज मूविंग माइन्यूटली, और जो परफॉर्मेंस एंड द फील गुड फैक्टर दैट यू गेट इज अनपैरेलल्ड. परफॉर्मेंस इज रियली फास्ट, हैंडलिंग भी इसका काफी अच्छा है, क्योंकि एस्टन मार्टिन ने DB12 के साथ काफी सारे चेंजेस किए टू मेक इट इवन मोर शार्पर देन बिफोर. जब आप टर्न करते हैं आपको एक डायरेक्टनेस मिलता है, इट इज द अल्टीमेट इन टर्म्स ऑफ फीडबैक एंड ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस. और ऑब्वियसली ट्विन टर्बो V8 का एक और मजा है इज द एब्सोल्युटली ब्रिलियंट साउंड ट्रैक. जी हाँ, ऐसा साउंड आपको वेल यू वोंट गेट इट एनीवेयर एल्स. यस, सुपरकार्स में से DB12 इज समथिंग वेरी यूनिक, और एस्टन मार्टिन के लिए यह है उनकी नेक्स्ट बिग स्टेप, क्योंकि दिखने में यह है फैंटास्टिक, इट इज ब्रिलियंट टू ड्राइव, परफॉर्मेंस इज एब्सोल्युटली स्पेल ब्लाइंडिंग. तो यस, without doubt this is our favorite amongst all of the supercars launched last year. Yaar ye wahi gaadi hai na jisko lekar James Bond apne missions pe jata hai. Acha mere bhai, hum ye award show host karne aaye na, kar le. Are yaar, is gaadi ko dekhkar tere andar ka James Bond kaise nahi jaag raha yaar. तू कर अवार्ड शो होस्ट, मैं तो चला इसको लेकर अपने अगले मिशन पे. ये खुलती कहाँ से? गाइस सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस, इसको खोलो ना यार. आबिर, हर्ष, गाइस प्लीज कम टू द रेस्क्यू. अरे यार ये बाचा सुन, अरे सुनो मेरी बात, अरे मेरी बात तो, अरे क्या गाड़ी है, अरे गाड़ी चलते हैं अगले अवार्ड की ओर. द अवार्ड फॉर द एसयूवी ऑफ द ईयर, एक ऐसी गाड़ी जो आपको बीच, हिल्स, सैंड, माउंटेन, जंगल, आइस, आई मीन हर जगह लेके जाएगी. अ कार व्हिच इज फिल्ड विद पावर एंड इज रूलिंग द रोड्स. द अवार्ड फॉर द एसयूवी ऑफ द ईयर गोज टू होंडा एलिवेट. A
इस साल होंडा ने फाइनली एसयूवी सेगमेंट में कदम दिया विद द एलिवेट, और एलिवेट है उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट कार। मगर हमें जो पसंद आया रिगार्डिंग दिस न्यू एसयूवी इज द फैक्ट दैट इट इज वेरी कंफर्टेबल, प्रैक्टिकल एंड वेल सूटेड फॉर इंडियन रोड्स। क्योंकि अगर आप बात करें यहाँ पे एलिवेट में आपको सबसे ज्यादा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, प्लस यहाँ पे देखेंगे होंडा का 1.5 का पेट्रोल इंजन मिलता है विच इज ऑलवेज बीन अ फेवरेट, और यहाँ पे आपको सीवीटी मिलता है एंड अ मैनुअल गियरबॉक्स। तो इम्पोर्टेंटली एलिवेट इज वेल सुटेड फॉर इंडियन रोड्स, कंफर्टेबल है, सस्पेंशन काफी अच्छा है, स्पेशियस है एंड इट इज अ वेरी प्रैक्टिकल एसयूवी। तो इस सेगमेंट में ऑलरेडी काफी सारे दिग्गज खिलाड़ी है, मगर एलिवेट ने कुछ नया करके दिखाया है और इस सेगमेंट को और भी बढ़ाया है एंड इट इज अ वेरी गुड एसयूवी इन टर्म्स ऑफ प्रैक्टिकलिटी। दैट इज वाई It is SUV of the year. Do you know, cars are nothing but canvas on wheels? A work of art that pushes the boundaries of what we possibly could have thought in automotive designs. Aur jin cars ke cuts and curves were the talk of the town in 2023, wahi to hai hamari agli category bhi. So the next award goes to the design of the year and the winner is Maruti Suzuki Fronx. लास्ट ईयर हमने देखे कई सारे यूनिक कार लॉन्चेस एंड आउट ऑफ ऑल वी लाइक्ड मारुति फ्रॉन्क्स द मोस्ट। इस गाड़ी में आपको मिलते हैं बीफी और रोबस्ट लुक्स। यहाँ पे डिजाइन की बात कर लूँ, फ्रंट में पहली चीज आपको एक मैसिव पियानो ब्लैक ग्रिल मिलती है विद सम प्रीमियम क्रोम इंसर्ट्स। साथ ही साथ इधर आपको क्यूब शेप में LED DRLs मिलते हैं जो कि बहुत ज्यादा कूल दिखते हैं। नीचे आपको इसके हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। साइड्स में यहाँ पे आपको काफी स्पोर्टी लुकिंग डुअल टोन एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और इधर आपको सिल्वर और ब्लैक कलर की रूफ रेल्स मिलती हैं। सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ जो मुझे इस गाड़ी में लगी है वो है इसका रियर प्रोफाइल जो कि काफ़ी यूनिक लगता है और पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा कूल लगा कि मारुति की फ्रॉन्क्स एक हेड टर्नर कार है और इन्हीं सब रीजंस की वजह से मारुति फ्रॉन्क्स बनती है हमारी डिज़ाइन ऑफ द ईयर कार। क्वाइट एन आर्टिस्टिक डिजाइन मारुति सुजुकी फ्रॉन्क्स, बट डू यू नो A good car should have great design, should be economical, and most importantly safe. और अगर इन्हीं के साथ साथ उस गाड़ी को चलाने में फन भी आ जाए तो सोने में सुहागा। और यही तो है हमारी अगली कैटेगरी भी, the fun to drive car. So the ABP Live Auto Awards Fun to Drive Car Award goes to Maruti Suzuki Jimny. List of awards, here are few more cars which made a mark in the ABP Live Auto Awards 2023. So, ये थी वो cars जिन्होंने 2023 में मचाया हाहाकार। और अब चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जो है समझ तो गए होगे यार सही समझे The ABP Live Auto Awards टू व्हीलर सेगमेंट की तरफ। To present this, I request my buddy Badshah to take over from here. यार एक बात बताऊं, एकदम दिल की बात। You know the first thing I noticed in a car or a bike, even before I understood terms like throttle or horsepower, was the design. In fact, majority of logo ke liye design is the first thing that they see and appreciate in a vehicle. Kuch design na itne khoobsurat hote hain ki unko dekhkar
बोले तो एसआरके की मूवी की तरह पीछे वायलिन बजने लगते हैं. सो विदाउट फर्दर अडू लेट मी प्रेजेंट द फर्स्ट अवार्ड इन टू व्हीलर सेगमेंट. इट इज फॉर डिजाइन ऑफ द ईयर 2023. अरे ओसामा, कौन जीता है रे अवार्ड? आप ही बता दो सरदार. मैं? ओके. ओ सांबा और आप दोनों हो जाओ खुश, क्योंकि एबीपी लाइव ऑटो अवार्ड्स डिजाइन ऑफ द ईयर गोज टू टीवीएस अपाचे आरटीआर 310. इस अवार्ड का विनर चूज करने में वी फेस्ड अ लॉट ऑफ ट्रबल, क्योंकि डिजाइन एक बहुत ज्यादा सब्जेक्टिव चीज है. लास्ट ईयर हमने देखे कई सारे यूनिक एंड क्वर्की टू व्हीलर मोटरसाइकिल एंड स्कूटर लॉन्चेस, बट आउट ऑफ ऑल आई गेस टीवीएस अपाचे आरटीआर 310 इज वन ऑफ द बेस्ट लुकिंग मोटरसाइकिल्स. इस मोटरसाइकिल के अगर मैं लुक्स की बात करूं तो इसमें आपको फ्रंट में एक मिलता है प्रीडेटर लाइक हेडलैम्प, एक मस्कुलर टैंक एंड अ नीटली डन रियर प्रोफाइल. ये मोटरसाइकिल है अपाचे आरआर 310 का नेकेड वर्जन. इस मोटरसाइकिल में आपको कई सारे सेगमेंट फर्स्ट फीचर्स भी मिलते हैं, जैसे कि इस मोटरसाइकिल में आपको मिलता है टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम एज वेल एज कूल एंड हीटेड सीट्स. इस मोटरसाइकिल का अनबीटेबल डिजाइन बनाता है टीवीएस अपाचे आरटीआर 310 को हमारी डिजाइन ऑफ द ईयर. अ वेल डिजर्व्ड विन फॉर टीम टीवीएस, मेनी कांग्रेचुलेशंस. और अब बढ़ते हैं अपने अगले अवार्ड की ओर. ये है एक ऐसी बाइक के लिए जो भले ही आपकी जेब पर हल्की हो लेकिन रोड पर इसकी प्रेजेंस बॉस काफी हैवी है. मैं बात कर रहा हूं वैल्यू फॉर मनी की, एंड द अवार्ड फॉर वैल्यू फॉर मनी गोज टू होंडा शाइन 100. होंडा शाइन 100 एक ऐसी मोटरसाइकिल जो कि सर्व कर रही है इंडिया के कॉमन मैन को फॉर मोर देन अ डिकेड नाउ. मेट्रो सिटीज के साथ साथ ये मोटरसाइकिल टीयर 2 एंड टीयर 3 सिटीज में भी काफी ज्यादा पॉपुलर है. इस मोटरसाइकिल को हमारी वैल्यू फॉर मनी बाइक ऑफ द ईयर बनाती है इसका इंप्रेसिव माइलेज, डिलाइटफुल कंफर्ट, लॉन्ग लास्टिंग रिलायबिलिटी और इसका एग्रेसिव प्राइस टैग. और अब बढ़ते हैं अपने अगले अवार्ड की ओर. यह अवार्ड है फॉर द ऑफ रोडर ऑफ द ईयर. एक ऐसी बाइक जो पत्थरों में, चट्टानों पर, बर्फीले रास्तों पर, कीचड़ में, हर जगह मक्खन की तरह चलती है. एक ऐसी बाइक जो क्या सिटी की पतली पतली गलियां या क्या हिली रोड्स, हर जगह ग्लाइड करती है. लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर एबीपी लाइव ऑटो अवार्ड्स ऑफ रोडर ऑफ द ईयर Royal Enfield Himalayan. As they say, beauty lies in the eyes of beholder, and Royal Enfield Himalayan is one of those bikes. ये मोटरसाइकिल काफी ज्यादा पॉपुलर है अमंग द ऑफ रोड एंथुजियास्ट अराउंड द वर्ल्ड. दिस मोटरसाइकिल कम्स लोडेड विद ऑल द बेल्स एंड विसल्स. द ऑल न्यू माउंटेन गोट बाय रॉयल एनफील्ड लुक्स रगेड एंड कम्स लोडेड विद अ लॉट ऑफ फीचर्स लाइक अ फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर विद इंटीग्रेटेड गूगल मैप्स, राइड मोड्स, स्विचेबल एबीएस एंड इज केपेबल ऑफ काउंटरिंग एनी टेरेन यू थ्रो एट इट. और यही सारे रीजंस को कंसिडरेशन में रखते हुए द ऑल न्यू रॉयल एनफील्ड हिमालयन इज अवर ऑफ रोडर ऑफ द ईयर. Our next award, but before that, many congratulations to Team Royal Enfield. Well deserved. And now,
हमारा अगला अवार्ड है फॉर द प्रीमियम बाइक ऑफ द ईयर 2023। बाय द वे बॉस, इसे बाइक कहना गलत होगा क्योंकि ये बाइक नहीं, बीस्ट है। जब इस बाइक को लेकर आप सड़कों पर निकलोगे ना, तो इसका परफॉर्मेंस, इसका पार, इसके लुक्स आपको ऐसा फील कराएंगे जैसे आप कोई बादशाह हो। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, मेक सम नॉइस फॉर द प्रीमियम बाइक ऑफ द ईयर ट्रायम्फ स्ट्रीट ट्रिपल 765 RS। Motorcycle is the statement of performance. Out of all the performance bikes launched by manufacturers this year, I think Triumph Street Triple 765 RS is the best. The looks, the performance, and the way this 765cc inline three-cylinder engine sounds is just icing on the cake. Moreover, इस बाइक में आपको मिलते हैं tons of rider focused technologies to play around. ये है एक परफेक्ट सुपर बाइक फॉर डेली कम्यूट्स, ट्रैक्स एंड लॉन्ग ट्रिप्स। और यही सारी सुपर कैपेबिलिटीज बनाती हैं ट्रायम्फ की स्ट्रीट ट्रिपल 765 आरएस को हमारी प्रीमियम बाइक ऑफ द ईयर। कांग्रेचुलेशंस ट्रायम्फ फॉर दिस मैग्निफिसेंट विन। अब चलते हैं अपने अगली कैटेगरी की तरफ। आवर नेक्स्ट कैटेगरी इज अ बिग ग्रीन फ्लैग एंड यू विल बी क्वाइट कीन टू बी फ्रेंडली विद इट। यस, क्योंकि इट्स वेरी नेचर फ्रेंडली, और नेचर का दोस्त मतलब हमारा दोस्त। और यही तो है अपनी नई कैटेगरी भी, विच इज ग्रीन टू व्हीलर ऑफ द ईयर एंड द अवार्ड फॉर एबीपी लाइव ऑटो अवार्ड 2023 फॉर ग्रीन टू व्हीलर ऑफ द ईयर गोज टू बजाज चेतक। बजाज चेतक, इट्स नॉट अ नेम, इट्स एन इमोशन फॉर अ लॉट ऑफ इंडियंस। इस स्कूटर के साथ जुड़ा है इंडियंस का नॉस्टैल्जिया। बजाज ने चेतक नेम को रिवाइव करा बाय लॉन्चिंग इट्स इलेक्ट्रिक एवेटार। और अभी कुछ दिनों पहले ही बजाज ने इसके इलेक्ट्रिक एवेटार का भी एक अपग्रेडेड वर्जन लॉन्च किया, जिसमें हमें देखने को मिला एक फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। साथ ही साथ इसमें हमें देखने को मिली ज्यादा रेंज एंड अ टॉप स्पीड ऑफ 73 km/h। यही सारे reasons बनाते हैं बजाज चेतक को और ज्यादा रिलायबल और हमारा ग्रीन टू व्हीलर ऑफ द ईयर। हम ग्रीन टू व्हीलर की बात हो रही है तो लेट्स एड सम प्रीमियमनेस टू इट। जी हाँ, हमारी अगली कैटेगरी है परफॉर्मेंस ग्रीन टू व्हीलर ऑफ द ईयर एंड द अवार्ड गोज टू अल्ट्रा वायलेट F77। Since its inception in the Indian market, Ultraviolet has gained a lot of attention from the enthusiasts around the world by launching their all-new electric superbike, the F77. इस मोटरसाइकिल को देखकर ऐसा लगता है कि ये बाइक सीधा फ्यूचर से ही आई है। In terms of design, this motorcycle looks beautiful. It offers ballistic performance and comes loaded with a lot of riding aids. ये motorcycle पार लेती है 10.3 kilowatt hour के battery pack से 0 to 100 km/h acceleration कर सकती है in just 8 seconds and it is capable of reaching a top speed of 152 km/h. इस motorcycle का aerodynamic design as well as इस motorcycle की uncompetitive performance बनाती है अल्ट्रा वायलेट F77 को हमारी परफॉर्मेंस ग्रीन टू व्हीलर ऑफ द ईयर। अब आ रही है हमारी नेक्स्ट कैटेगरी की, विच इज स्कूटर ऑफ द ईयर। पेपी लुक,
Smart Body, a perfect scooter for dashing youth of India. Who's the winner, my dear friend? मैं बता दूँ ना? So the winner of ABB Live Auto Awards Scooter of the Year goes to Hero Zoom. Hero Zoom. इस स्कूटर को इंडियन मार्केट में अर्ली 2023 में लॉन्च करा गया था और तभी से इस स्कूटर ने गेन करी बहुत सारे पर्सपेक्टिव बायर्स की अटेंशन. दिस इज वन ऑफ द बेस्ट लुकिंग स्कूटर्स इन द इंडियन मार्केट. इस स्कूटर के अंदर आपको मिलता है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फॉर कॉल एंड मैसेज अलर्ट्स, एच शेप DRL एंड LED टेल लाइट्स, और साथ ही साथ इधर आपको मिलती है हीरो की लॉन्ग लास्टिंग रिलायबिलिटी, और यही सारे रीजंस बनाते हैं हीरो जूम को हमारा स्कूटर ऑफ द ईयर. अ ट्रूली मैग्निफिसेंट एंड मजेदार स्कूटर. कांग्रेचुलेशंस हीरो जूम. नाउ होल्ड योर ब्रेथ, बिकॉज हियर वी प्रेजेंट द अल्टीमेट अवार्ड ऑफ दिस सेगमेंट व्हिच इज बाइक ऑफ द ईयर. एंड फॉर द सेम आई रिक्वेस्ट माई को होस्ट एंड माई जूरी मेंबर to join me here. आ जाओ guys. What's up, bro? Thank you, my dear friend. Hello, and hello everybody. कैसे हैं आप? I hope you're enjoying this award show. इतनी सारी amazing car and bikes को देख के मेरा दिल एकदम garden हो गया. It just feels like heaven on tracks. But before we move to our final set of awards, here's a small request once again. If you love automobile content, आपको कार और बाइक्स के बारे में जानना बहुत पसंद है, प्लीज सब्सक्राइब टू ऑटो लाइव यार, कर दो ना. वो जो रेड कलर का एक सब्सक्राइब बटन है उसे अपने थंब से दबा दो, उससे हमें बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपके लिए अमेजिंग कंटेंट बनाएं. चलिए नाउ लेट्स मूव टू द फाइनल सेट ऑफ अवार्ड्स. द नेक्स्ट अवार्ड इज फॉर द बाइक ऑफ द ईयर. एक ऐसी बाइक जिसने जीता इंडिया का दिल, एक ऐसी बाइक जो भारत की हर गलियों में सबके दिलों पर राज कर रही है. Ladies and gentlemen, boys and girls, let's put your hands together for the bike of the year, Triumph Freak 400. Now, the time has come to witness the best and the biggest of the award, the daddy of all award. This is for the car of the year, a car which walks like a king and flaunts its style like anybody, a car which is loved by each and every Indian. Ladies and gentlemen, boys and girls, please put your hands together for the winner of ABB Live Auto Awards 2023 for the car of the year, Hyundai Verna. Congratulations to all the winners. You truly make us believe that the future of automobile industry is moving forward, and that too very fast. I hope year 2024 takes this journey to the next level with more innovations and more wheels ruling the roads and our hearts. A big thank you to all our sponsors for trusting us with this show, and a big hug to the entire camera crew, production unit and the entire team of ABP Live Digital for working day in and day out to make this show a success. Do like and subscribe to our channel. It is because of your like that we get motivated to creating more interesting content. Ab jab sab thank you boli rahe hain, to maine socha main bhi thank you boli doon. Thank you to the most important person, that is you, the viewers. It is just because of your love which motivates us to create an innovative award show like this.
On that note, it's a final bye-bye. Tata. Stay happy, stay khush. Adios. Bye-bye. तो अभी हैं हम आई कैट मानेसर के अंदर, हम अपने ऑटो अवार्ड शूट कर रहे हैं। वेन्यू आप देख सकते हैं बहुत बड़ा है, आपको दिखेगा नहीं क्योंकि फॉग बहुत ज़्यादा है। सीधा सीधा आते रहो, बस आते रहो आते रहो। अगर सन नहीं निकलेगा तब इससे सन बनाना पड़ेगा। हाँ हाँ, धूप नहीं है, लाइट की धूप है। नहीं नहीं, ये तो धूप है। ना ना ना, धूप नहीं है, बनाई हुई धूप है। मौसम बहुत सुहाना है सर। मौसम तो दिख ही नहीं रहा, सुहाना कहाँ से है? सुहाना तो खान है। अरे जुल्फे तेरी कितनी हसी। अबे क्या कर रहे हो? तेरी और तेरी, हाय रब्बा। क्या आपको पता है कि हमारे चार एमसीज में से एक एमसी है आबिर लाहिरी, जिनकी शादी इस वजह से हुई क्योंकि पिछले साल ऑटो अवार्ड्स के शूट में वो काफी खूबसूरत दिख रहे थे। हमारे साथ जुड़ गए हैं अभी। एक मिनट, जुड़ चुकी है अभी। पिछले साल ऑटो अवार्ड्स का फोटो शूट देखने के बाद ही शादी हुई थी, क्या ये सच है? ये सच है। गणपति बाबा हो गया, मंगल मूर्ति हो गया। जल्दी जल्दी हाथ मारो भाई, हाथ मारो जल्दी जल्दी, फटाक फटाक मारो। 1 2 3 डोर ओपन। अरे यार वेट, कट, डोर ओपन। ऑटो पेन करो, राइट कार्ड, राइट को पकड़ो। इसमें कौन बैठा है? थोड़ा सा आगे लो गाड़ी को। कुछ सीरियस डिस्कशन भी हो रहा है। मैं ट्रांसलेट कर देता हूँ। वो शौंजदा है और वो कह रही इखने ही होबे, मतलब यही होगा जो भी होगा। रोल जीवी, रोल साउंड, एक्शन। Hello everyone, my name is Arsh. Welcome to AVP Live Auto Awards. AVP Live Auto Awards 2024. इधर इधर मुंह कर, इधर हाँ, face अच्छा, हाँ, yes yes. Lamborghini Urus Performante. Sexy. मनाली BTS. सही है, बढ़िया है। तेरे को line याद है? सुन मेरी बात। अब बना। ये है आपका point. अच्छा please don't, no jokes. अरे क्या गाड़ी है, अरे गाड़ी। रुको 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 दादा, रुको रुको, ऑडियो आ रहे हैं। लेट हो गया, लेट हो गया। See you next year. Till then, stay happy, stay good. Adios. Like, share, subscribe. Auto Life. Are you listening now? Do I have your attention? Can I get a response to all?